दोस्तों, जिस ब्लैक होल को आप अपनी किताबों और साइंस फिक्शन की मूवी में देखते हैं, क्या आपने कभी उसकी आवाज़ सुनी है? अगर आपने ब्लैक होल की आवाज़ आज से पहले कभी नहीं सुनी, तो सुनने के लिए बने रहिए हमारे इस वीडियो में। तो चलिए ब्लैक होल की आवाज़ सुनते हैं। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को कर दीजिए ऑन। थैंक्स फॉर वॉचिंग।